أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن الكريم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے اختیار میں ہے اللہ کے خزانے اور نہ میں نے دعویٰ کیا ہے کہ مجھے غیب کا علم حاصل ہے اور نہ میں نے کبھی یہ کہا ہے کہ میں فرشتہ ہوں میں تو بس اتباع کر رہا ہوں اس شے کی جو میری طرف وحی کی جاتی ہے کہیے تو کیا اب برابر ہو جائیں گے اندھے اور دیکھنے والے تو کیا تم غور و فکر سے کام نہیں لیتے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر کے ضمن میں میں نے آپ سے چند ایک نکات کل عرض کیے تھے جس کا تعلق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم سے تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم عطائی ہم مانتے ہیں اس پر بڑی تفصیل سے میں نے آپ سے ذکر کیا اور متناہی مانتے ہیں کہ اس میں انتہا ہے غیر متناہی نہیں مانتے اور اس علم کتنا ہے اس کے اوپر ہم بحث نہیں کرتے کچھ لوگوں نے کمنٹ کیا اس کے سلسلے میں کہ بھائی علماء اہل حدیث جو ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ حضور کے پاس جو علم ہے وہ اتنا ہی ہے جتنا اللہ نے دیا ہے تو یہی تو بات سمجھائی تھی کل لیکن اس علم پر آپ حد لگا دیتے ہیں ہم حد نہیں لگاتے ہم کہتے ہیں اللہ جانتا ہے اپنے نبی کو کتنا علم دیا ہے اور وہ جو علم دیا ہے ان میں سے نبی نے ہمیں کچھ بتا دیا سب کچھ نہیں بتایا تو اب اس سے ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر نبی کو ہر شے کا علم تھا تو پھر نبی نے اجتہاد کیوں کیا نبی احد میں اپنے صحابہ کو کیوں لے گئے یہ تمام بہت سارے سوالات زمن میں آتے ہیں تو اس کی ساری کی بنیاد اجتہاد پر ہے اس لیے آپ سے کہا تھا کہ اس کی تفسیر میں جو اجتہاد کا پہلو اس پر بات کریں گے ٹھیک تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ فرما دیجئے کہ میں صرف اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جس کی میری طرف وحی کی جاتی ہے تو کیا نبی کا اتباعی وحی کرنا اس کے اجتہاد کے منافی ہوتا ہے خلاف ہوتا ہے تو اس ضمن میں امام فخر الدین رازی جو متوفی ہیں 606 ہجری کے اس آیہ مبارکہ کے تحت لکھتے ہیں کہ اس آیت میں تصریح ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی حکم نہیں دیتے اور آپ اجتہاد نہیں کرتے بلکہ آپ کے تمام احکام جو ہے وہ وحی سے جو صادر ہوتے ہیں اور اسی کی تائید قرآن کریم کی سورۃ النجم کی آیہ میں بھی ہے کہ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى اور وہ اپنی خواہش سے کلام نہیں کرتے ان کا کلام کرنا صرف وحی ہے جو ان کی طرف کی جاتی ہے اور جب نبی اجتہاد نہیں کرتے تو امت کے لیے بھی اجتہاد جائز نہیں یہ میں آپ کو امام رازی نے جو لکھا ہے وہ بتا رہا ہوں اس پر ابھی بحث کریں گے ٹھیک ہے امام رازی نے ایک یہ جملہ لکھا پھر اس کے ساتھ یہ بھی لکھا کیونکہ اللہ نے آپ کی اتباع کرنے کا حکم دیا ہے بلکہ ان پر لازم ہے کہ صرف وحی الہی کی اتباع کریں پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی تاکید فرمائی کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر ہیں کیونکہ بغیر وحی کے عمل کرنا اندھے کے عمل کے قائم مقام ہے اور وحی کے مطابق عمل کرنا دیکھنے والے کے عمل کے قائم مقام ہے پھر فرمایا کہ کیا تم غور و فکر نہیں کرتے اس سے صاحب عقل کو متنبع کرنا مقصود ہے کہ وہ ان دونوں امور کا فرق سمجھے اور غافل نہ ہو یہ تفسیر کبیر کی جلد نمبر 4 صفحہ 48 پر امام رازی کی رائے ہے اب نبی کے اجتہاد پر دلائل دیکھ لیتے ہیں یہ تو امام رازی کا میں نے قول پیش کر دیا اس طرح کے اور اقوال بھی موجود ہیں اب اہل سنت ائمہ کہتے ہیں کہ امام رازی کی یہ تقریر صحیح نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر انبیاء کا اجتہاد کرنا جائز ہے نصوص پر قیاس کرنا بھی جائز ہے سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے اجتہاد کا ذکر قرآن میں فرمایا ہے
और इमाम बुखारी ने हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रिवायत किया कि एक औरत ने हज की नजर मानी, फिर वो फौत हो गई। उसका भाई हुजूर के पास आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उसके मुतालिक सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बताओ अगर तुम्हारी बहन पर कर्ज होता तो क्या तुम उसको अदा करते? उसने कहा हाँ। आपने फरमाया फिर अल्लाह का हक अदा करो, वो अदायगी के ज्यादा हकदार है। इमाम बुखारी ने इसे रिवायत किया है, हदीस नंबर 1852। फिर इसके अलावा जो है एक जगह और इमाम बुखारी इसे पलटा कर लाते हैं, हदीस नंबर 6699, फिर 7315, क्योंकि एक हदीस से फिर कई मसाइल निकलते हैं ना, इसलिए इमाम बुखारी उसको पलटा पलटा कर हर मसले में एक ही हदीस भी लाते हैं। अच्छा, फिर इसके अलावा सुनन नसाई में भी यह हदीस आती है, हदीस नंबर 2631। अच्छा, इस हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हक को बंदे के हक पर कयास किया है और ये नबी के इज्तिहाद और कयास की दलील है बुखारी से, कहीं और जाने की जरूरत भी नहीं है दूर। अच्छा, फिर कुरान करीम में हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का फैसला एक ही मामले में अलग अलग फैसले, तो ये नबी का इज्तिहाद हो गया। अच्छा, कुरान मजीद में है कि ऐ साहिबान बसीरत इतबार करो, फअतबिरू या उलिल अबसार। सूरह हशर की आयत है। इस आयत में अल्लाह ताला ने एतबार करने का हुक्म दिया और एतबार का माना है एक चीज़ से दूसरी चीज़ की तरफ मुंतकिल होना, इसी को एतबार करते हैं कहते हैं। और यही मानी कयास में भी मुतहक्किक होता है, क्योंकि कयास में असल के हुक्म को फरा कर की तरफ मुंतकिल किया जाता है। अच्छा, अब आ जाए काजी बैदावी की तरफ। नाम सुना होगा, अबुल खैर अब्दुल्ला बिन उमर बैदावी, ये भी मुतवफ़ी हैं 685 हिजरी के। वो लिखते हैं अनवारु तंजील में जिल्द 8 सफा 176-177। इस आयत से कयास की हुज्जियत पर इस्तिदलाल किया गया है, क्योंकि इस आयत में एक हाल से दूसरे हाल की तरफ तजावुज करने का हुक्म दिया गया है और दो चीज़ों में मुशारकत की वजह से एक का हुक्म दूसरे पर लागू करने का हुक्म दिया गया है, और ये ही कयास है। इसी तरह अल्लामा शहाबुद्दीन खफाजी, ये मुतवफ़ी हैं 1029 हिजरी के, आप लिखते हैं इस आयत में हमें एतबार करने का हुक्म दिया है और एतबार का मानी है किसी चीज़ को इसकी नज़ीर की तरफ लौटाना, बाई तौर के इस शय पर इसकी नज़ीर का हुक्म आयद किया जाए और ये एतबार नसीहत हासिल करने कयास शरई और कयास लुगवी को शामिल है, और ये आयत नसीहत हासिल करने पर इबारत और कयास पर इशारतन दलालत करती है। तो नसीहत हासिल करने पर इबारतन और कयास पर इशारतन दलालत करती है। यह अल्लामा शहाबुद्दीन खफाजी का इनायतुल क़ादी जिल्द 8 सफ़ा 176 पर। अच्छा, आ जाएँ सहाबा कराम के इज्तिहाद पर दलाइल देख लेते हैं। सही बुखारी से आगाज़ करते हैं, बकसरत अहादीस में सहाबा कराम के इज्तिहाद का जिक्र मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी इज्तिहाद मौजूद है कि उन्होंने इज्तिहाद से लिया। फिर वो सहाबा का भी इज्तिहाद मौजूद है कि जिन्होंने इज्तिहाद करके गुस्ल के बजाय तयम्मुम कर लिया और जब हुजूर से इसका जिक्र किया गया तो आपने उनको मलामत नहीं किया। इसी तरह इमाम तिर्मिज़ी जो मुतवफ़ी हैं 279 हिजरी के, वो रिवायत करते हैं हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ को यमन का काजी बनाकर भेजा और पूछा को तुम किस तरह फ़ैसला करोगे? उन्होंने कहा मैं किताबुल्लाह से फ़ैसला करूँगा। आपने फरमाया अगर किताबुल्लाह में तसरी ना हो, उन्होंने कहा फिर मैं रसूलुल्लाह की सुन्नत से फ़ैसला करूँगा। आपने फरमाया अगर रसूलुल्लाह की सुन्नत में तसरी ना हो, उन्होंने कहा फिर मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूँगा। आपने फरमाया अल्लाह की हमद है जिसने अल्लाह के रसूल के नुमाइंदे को तौफीक अता की। सुनन तिर्मिज़ी में रिवायत मौजूद है, सुनन अबी दाऊद में मौजूद है, मुस्नद इमाम अहमद में मौजूद है। अच्छा, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हाकिम इज्तिहाद से हुक्म करे और सही हुक्म दे तो इसके लिए दो अजर है, और जब वह हुक्म में ख़ता करे तो इसके लिए एक अजर है। यानी कि ख़ताए इज्तिहादी, यानी नीयत ठीक हो लेकिन फ़ैसला गलत निकल गया, ये सुनन तिर्मिज़ी में भी रिवायत आती है, सही बुखारी में भी आती है, सही मुस्लिम में भी आती है। तो मुत्तफ़क़ुन अलैह हो गई कि दोनों सही हैन में मौजूद हो गई। अच्छा, सुनन अबी दाऊद में भी आती है, सुनन इब्ने माजा में भी आती है, सुनन कुबरा इमाम नसाई की उसमें भी आती है। तो सिहा सित्ता की 5 किताबों में ये मौजूद है रिवायत, और इमाम नसाई ने इसको सुनन नसाई में नहीं तो सुनन कुबरा में रिवायत किया है। तो बहरहाल
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का वही की इत्तेबा करना इज्तिहाद के खिलाफ नहीं है, इज्तिहाद के मुनाफी, मुनाफी मतलब खिलाफ नहीं है। कुरान मजीद और अहादीस सहीहा से यह साबित हो गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इज्तिहाद किया और आपने सहाबा कराम को इज्तिहाद करने की हिदायत भी की। अब रहा यह अम्र के इस आयत में है कि मैं सिर्फ उसी चीज की पैरवी करता हूं जिसकी मेरी तरफ वही की जाती है, तो इसकी क्या तौजीह है? इसका जवाब उलमा ये देते हैं कि इस आयत का माना यह है कि मैं कुरान मजीद में अपनी मर्जी से कुछ नहीं कहता, मैं इसमें सिर्फ अल्लाह की वही की इत्तबा करता हूं। दूसरा जवाब उलमा कहते हैं इसका यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इज्तिहाद से जो अहकाम दिए इनकी ताईद अल्लाह की वही से हो गई, क्योंकि जब आप अहकाम दे रहे थे उस वक्त नुज़ूल वही का ज़माना था, अगर आपके अहकाम में ख़ता होती तो अल्लाह ताला बज़रिया वही आपकी इस्लाह फरमा देता, और जब अल्लाह ताला ने आपके अहकाम को बरकरार रखा तो मालूम हुआ कि आपके अहकाम सही थे, और चूंकि आपके अहकाम को वही की ताईद हासिल थी तो गोया आप के एतबार से इत्तबाए वही कर रहे थे आप इस एतबार से। तो बहरहाल कहने का मकसद है कि जहाँ तक उन वाक़ियात का ताल्लुक है जिसको लोग कहते हैं कि फिर ओहद में क्यों गए, उहद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक राय थी, कुछ और सहाबा ने अपनी जवानी के जोश में एक राय का इजहार किया, वो असहाबे बदर से बड़े जो है मरऊब थे कि भाई उन्हें इतनी शान मिली, हमें भी वो शान मिले, हम भी खुलकर निकल के मुकाबला करेंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ख्वाहिशात को सामने रखते हुए ये फैसला फरमाया कि ठीक है हम बाहर निकल के मुकाबला करेंगे। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने बाहर निकलने के बाद एक स्ट्रेटेजिक एक राय अमल इख्तियार की, और जो ग़ज़वा उहद में जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्लानिंग थी, अगर सहाबा इज्तिहादी ख़ता ना करते तो बड़ी परफेक्ट प्लानिंग थी वो, कि 703,000 पे गालिब आ गए थे और 3,000 मैदान छोड़ के भाग रहे थे, अगर वो तीरंदाज इज्तिहादी खता ना करते तो फिर ये मामला ऐसा ना होता, और इसमें भी अल्लाह की मर्जी। याद रखना हुजूर का जो इल्म गैब की तरफ हम निस्बत करते हैं उसमें इल्म गैब कुल्ली नहीं है, वो जो अल्लाह ने अता किया वो अल्लाह ने कितना अता किया उस पर कोई गिरफ्त नहीं है हमारी तरफ से, हम नहीं जानते कि कितना है, वो हम नहीं उसको कैद कर सकते कि कितना है, वो अल्लाह जानता है कितना है, उस कितने में से कितना हमें बता दिया और कितना नहीं भी बताया। तो इसलिए इस बात को समझें, हमारे कहने का मकसद ये अहले सुन्नत जो बयान करते हैं ना हुजूर को जो इल्म गैब अता किया गया है उससे मुराद ये होती है कि वो खबर जो तुम्हारे पास नहीं है अल्लाह ने मखलूक में किसी को नहीं दी तो अपने नबी को तो दी है, और बाज दफा हुजूर ने कुछ बातें बता दी बाज नहीं बताई, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नसब नामा अदनान तक बता दिया आगे नहीं बताया, जो बेहतर समझा बता दिया जो बेहतर नहीं समझा नहीं बता, अलिफ लाम मीम का मतलब नहीं बताया, अलिफ लाम रा का मतलब नहीं बताया, अल्लाह और उसके रसूल के राज हैं हम पे मुनकशिफ नहीं फरमाया, नहीं फरमाया। सूरह यासीन में वो कौन तीन रसूल हैं जिनका जिक्र है नहीं बताया, असाबे कहफ के नाम क्या थे नहीं बताए, हुजूर को पता है नहीं बताए, जरूरत नहीं थी, जरूरत ही नहीं समझी कि कहीं उम्मत इन्हीं चीजों में ना पड़ जाए, इसलिए नहीं बताया, उसको मुबहम रखा, छुपाए रखा, अल्लाह उसके रसूल ने उसे खोला नहीं इस राज को। तो इसीलिए कहते हैं कि जिस मामले में आपको पता ना हो उसकी डिटेल में आप कैसे कोई हतमी फैसला कर सकते हैं, यही है वो बात जिसको आइम्मा अहले सुन्नत बयान करते हैं कि हुजूर के इल्म पर आप भी कह रहे हो कि हुजूर को उतना ही इल्म है जितना अल्लाह ने दिया, हम भी ये कह रहे हो उतना ही इल्म है जितना अल्लाह ने दिया, लेकिन उस इल्म पर हम कोई बंद नहीं बांध रहे, आप बंद बांध देते हो, ये फ़र्क है। इसलिए हम कहते हैं तुम तनकीस करते हो, गुस्ताख हो, क्योंकि तुमने बंद बांध दिए हैं, बगैर इल्म के बंद बांध दिए हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी ने अपने इज्तिहाद से जो काम दिए उनकी ताईद अल्लाह की वही से हो गई। तो खुलासा कलाम यह है कि मंसूस अहकाम में आप सराहतन इत्तबाई वही करते हैं और गैर मंसूस अहकाम और इज्तिहादी मसाइल में आप एतबार से इत्तबाई वही करते हैं।
इसलिए आपका ये फरमाना सही है कि मैं सिर्फ उसी चीज़ की पैरवी करता हूँ जिसकी मेरी तरफ वही की जाती है। ये मंसूस अहकाम से मुताल्लिक है। इसकी तीसरी तौजीह भी उलमा ने बयान की, वो कहते हैं कि ये कि कुफार आपसे माल तलब करते थे, गैब की बातें पूछते थे, गैर मामूली काम करने के लिए कहते थे, क्योंकि वो एक जहन बन जाता है ना काहिनों के साथ रहते रहते कि वो आने वाले वक्त की खबरें पता चल जाएँ, गैब की बातें पता चल जाएँ, हर चीज़ पता चल जाए। और ये कुफारे मक्का इस तरह के सवालात मेराज से कबल की बात है, और मेराज में वो इल्म हुजूर को अता फरमाया गया जिस पर मैंने अहदीस आपसे पिछले दर्स में जिक्र की थी। इसलिए बाज़ लोग अपने या तो कम इल्मी में या फिर पता नहीं किस वजह से मेराज से कबल के वाक़ात को पूरी ज़िंदगी पर इतलाक कर देते हैं। वो सूरह कहफ को बार बार बयान करते हैं कि देखो हुजूर को पता नहीं था, हुजूर को पता नहीं था। भाई अल्लाह ताला ने उस वक्त मेराज ही नहीं हुई थी जब कहफ सूरह कहफ नाजिल हुई है, मेराज तो सूरह कहफ के बाद हुआ है मेराज का वाकया। तो जो इल्म अल्लाह ताला ने अपने नबी को मेराज की रात अता फरमाया, उसके बाद हुजूर ने क्या फरमाया, वह हदीसें मैंने आपको कल के दर्स में बताई थी कि उसके बाद ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह ने जो इल्म मुझे मशारिक व मगारिब का अता फरमाया कि किसी ने कोई सवाल पूछा हो और अल्लाह की इनायत से उसका जवाब मुझे ना पता हो। वो तो फिर मामला ही बदल गया ना मेराज के बाद। तो मेराज से पहले के वाकयात का मेराज के बाद के वाकयात के ऊपर इतलाक आप कैसे कर सकते हैं? तो कुफार मक्का का एक जहन बन गया था, इस तरह की बातें पूछते रहते थे। तो आपसे फरमाया कि आप कह दीजिए कि मैं सिर्फ वही की इत्तबा करता हूँ, मैं वही चीज़ें दूंगा और वही चीज़ें बताऊंगा और वही काम करूंगा जिसकी अल्लाह मुझे इजाज़त दे। इसीलिए कहा कि देखो मा, मैं अपनी मर्जी से तो कुछ नहीं कहता, जो कहता हूँ अपने रब की मर्जी से कहता हूँ और वही मुझसे ये तमाम बातें जो तुम सुनते हो उसी के हुक्म से होती हैं, उसी की मर्जी से होती हैं। तो इसलिए ये आयत नबी के इज्तिहाद के खिलाफ नहीं है। यहाँ चूंकि इज्तिहाद की बहस आ गई इसलिए हम इज्तिहाद की तारीफ आपके साथ शेयर करते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज्तिहाद में मज़ाहिब उलमा बयान करते हैं। अच्छा, अब इज्तिहाद की तारीफ़ स्टार्ट करते हैं। इमाम गजाली ने इज्तिहाद की तारीफ़ ये की है कि अहकाम शरिया का इल्म हासिल करने के लिए मुज्तहिद का अपनी ताकत को खर्च करना। अल मुस्तस्फी जिल्द 2 सफ़ा 350। अल्लामा आमदी ने कहा कि अहकाम शरिया में से किसी हुक्म शरई का ज़न्न गालिब हासिल करने के लिए इतनी कोशिश करना कि इससे ज़्यादा कोशिश से नफ्स आजिज हो। इसको अल अहकाम में जिल्द 4 सफ़ा 169 पर यह तारीफ़ आती है। काजी बैदावी निहाया में जिल्द 4 सफ़ा 524 पर, फिर अल अबहाज में जिल्द 3 सफ़ा 246 पर और अल इब्तिहाज में सफ़ा 267 पर, तीनों किताबों में काजी बैदावी का यह कौल आता है कि अहकाम शरिया हासिल करने के लिए जिद्दोजहद करना ये इज्तिहाद है। अच्छा, अल्लामा इब्ने हम्माम ने कहा कि हुक्म शरई जन्नी को हासिल करने के लिए फ़कीह का अपनी ताकत को खर्च करना, तहीर व तहरीर की जिल 4 सफ़ा 179। इन तारीफ़ात में ताकत खर्च करने, जिद्दोजहद करने और कोशिश करने से मुराद क्या है कि मुज्तहिद इल्मी और जहनी कोशिश करे और जिस पेश आमदा मसले का हुक्म मालूम करना है कुरान मजीद अहदीस और आसार सहाबा में इसकी नज़ायर तलाश करे और असल और फ़रोअ में इल्लत मुश्तरका निकाले और इसमें गौर करे कि जिस मसले को वो कयास से मालूम कर रहा है कहीं वो सराहतन किताब व सुन्नत में मंसूस तो नहीं है। अब नबी के मुझ इज्तिहाद के मुतालिक उलमाए इस्लाम के मज़ाहिब क्या हैं? उलमाए इस्लाम का इस पर इजमा है कि दुनियावी मसलहतों और जंग की तदबीरों और इन जैसे उमूर में नबी का इज्तिहाद करना जायज़ है। तो ये उन तमाम सवालों को ये चीज़ ढांप लेता है जो कहते हैं जी ओहद में क्या हुआ और फलां जगह क्या हुआ और वो 60-70 कुरा जो शहीद हुए वो ना होते, तो इसमें क्या हुआ कि नबी का इज्तिहाद दुनियावी मसलहतों, जंग की तदबीरों जैसे उमूर में नबी का इज्तिहाद करना जायज़। उलमाए इस्लाम का इस पर इजमा है और आपने इन उमूर में इज्तिहाद किया भी है। इब्ने हज़म ने इसकी मिसाल दी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के तिहाई फल देकर गतफान से सुलह का इरादा किया और ये मुबाह है क्योंकि आपके लिए जायज़ है कि आप अपने माल से जिसको चाहे हिबा कर दें। इसी तरह जब मुसलमानों ने खजूरों में पैदावार की कमी की शिकायत की तो आपने खजूरों में पैबंद लगाने का हुक्म दिया क्योंकि हर शख्स के लिए जायज़ है कि वो अपनी खजूर में पैबंद लगाए या ना लगाए।
और अहकाम शरिया में आपके इज्तिहाद के मुतालिक इख्तिलाफ है कि जिन चीज़ों में नुसूस वारिद नहीं है इनमें आपके लिए इज्तिहाद करना जायज़ है या नहीं। तो बाज़ उलमा के नज़दीक आपके लिए इज्तिहाद करना जायज़ नहीं है, बाज़ के नज़दीक आपके लिए इज्तिहाद करना जायज़ है, और बाज़ ने इस मसले में तवक्कुफ़ किया है यानी कोई राय कायम नहीं की। अच्छा, नबी के इज्तिहाद के आदम जवाज़ के कायलीन को पहले देखते हैं, क्यों कहते हैं कि नबी इज्तिहाद नहीं कर सकता। उस्ताद अबू मंसूर का मज़हब यह है कि नबी के लिए इज्तिहाद करना जायज़ नहीं है क्योंकि आपको नस के हुसूल पर कुदरत है। कुरान मजीद में है कि इनका कलाम करना सिर्फ वही है जो इनकी तरफ की जाती है। इब्न हज़म का भी यही मुख्तार है, इनकी दलील यह है कि जब नबी से गधों की ज़कात के मुतालिक सवाल किया गया तो आपने फरमाया मुझ पर इनके मुतालिक कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ। सही बुखारी की रिवायत है, सही मुस्लिम की रिवायत है, मुत्तफ़क़ुन अलैह, सुनन नसाई में भी आती है। नबी से जब किसी काम के मुतालिक सवाल किया जाता तो आप वही का इंतज़ार फरमाते, इससे मालूम हुआ कि आपके लिए इज्तिहाद करना जायज़ नहीं था। फिर एक कौल ये है कि आपके लिए इज्तिहाद करना अक्लन मुमतना है, ये इमामुल हरमैन का कौल है जिसको उन्होंने तलखीस में लिखा है, और अबू अली और अबू हाशिम का मज़हब यह है कि आप इज्तिहाद से इबादत नहीं करते थे। अब आ जाए नबी के इज्तिहाद के कायल जो लोग हैं ना, इमाम शाफी नबी के इज्तिहाद के कायल हैं, इमाम अहमद नबी के इज्तिहाद के कायल हैं, मालिकी हजरात में अक्सर नबी के इज्तिहाद के कायल हैं, इमाम अबू यूसुफ और जमहूर का मज़हब यही है कि नबी सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम इन सब के लिए इज्तिहाद करना जायज़ है। इमाम शाफ़ी ने अर-रिसाला में इस पर यह दलील कायम की है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने अपने और बंदों को तदब्बुर और एतबार करने का हुक्म दिया है और इनके लिए मिसालें बयान फरमाई, इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तदब्बुर और तफक्कुर करने का हुक्म दिया है। बल्कि आप अल्लाह ताला की आयात में से सबसे ज़्यादा गौर व फिक्र करने वाले हैं और सबसे ज़्यादा एतबार करने वाले हैं, और अल्लाह ताला का ये जो इरशाद है सूरह नज्म में कि इनका कलाम करना सिर्फ वही है जो इनकी तरफ की जाती है, इन हुआ इल्ला वहयू यूहा, तो इससे मुराद कुरान करीम है और इज्तिहाद शरई की इजाज़त दी गई है। जंगी वाक़ात में इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, मसलन नदर को कत्ल करना और बहुत सारे उमूर हैं, नदर इब्न हारिस की बात कर रहा हूँ। फिर आपने गौर फिक्र करके दो जायज़ कामों में से किसी एक को भी इख्तियार किया, ऐसा भी मामला पेश आया, और अहकाम शरिया में आपके लिए इज्तिहाद करना इसलिए जायज़ है कि जब उम्मत के लिए अहकाम शरिया में इज्तिहाद करना जायज़ है तो आपके लिए भी बतरीक़े उला जायज़ होना चाहिए, क्योंकि आप ख़ता से मासूम हैं और उम्मत ख़ता से मासूम नहीं है, और इसलिए भी कि इज्तिहाद से किसी हुक्म को मालूम करने में मंसूस हुक्म को मालूम करने की बनिस्बत ज़्यादा दुश्वारी है और इस अमल में ज़्यादा मुशक्क़त, उसमें ज़्यादा सवाब है। अच्छा, अब आ जाए नबी के इज्तिहाद के मुतालिक तवक्कुफ़ के कायलीन, कि वो जो तवक्कुफ़ करते हैं कोई राय कायम नहीं करते। तो शर्ह रिसाला में लिखा है कि इमाम शाफी का ये मज़हब है क्योंकि इमाम शाफी ने इस मसले में कई अकवाल नकल किए और किसी कौल को मुख्तार करार नहीं दिया, और ये कहा कि जिस चीज़ में नस किताब ना हो और इसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी तरीके को बयान ना किया हो इसमें इख्तिलाफ। अच्छा, बाज़ उलमा ने कहा कि अल्लाह ताला ने अपनी तौफीक से नबी को इसका इल्म अता फरमाया, और बाज़ उलमा ने कहा कि नबी ने उसी काम के तरीक़े को बयान किया जिसकी असल किताब में, और बाज़ उलमा ने कहा कि नबी के पास अल्लाह का पैगाम आता तो नबी इस पैगाम से अल्लाह के फ़र्ज़ को अदा करने का तरीक़ा सुन्नत बयान फरमाते, यानी बाज़ ने कहा कि नबी ने सुन्नत से जितने अहकाम बयान किए हैं वो सब आपके दिल में इल्का किए गए थे। फिर इमाम शाफी ने अन्नासिख वल मनसूख में बाब कायम करके बयान फरमाया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे यह हक नहीं कि मैं इस कुरान को अपनी तरफ से तब्दील कर दूँ, यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कुरान करीम में सूरह यूनुस में आता है कि मा यकूनु ली अनुबद्दिला लहू मिन तिल्काई नफ्सी, कि मुझे हक नहीं कि मैं इस कुरान को अपनी तरफ से तब्दील कर दूँ। यह आयत इस पर दलालत करती है कि अल्लाह ने अपने रसूल को यह हक दिया है कि जिस मसले में किताब का हुक्म नाजिल नहीं हुआ इसमें अल्लाह की तौफीक से अपनी तरफ से बयान फरमाए। फिर कहा कि अल्लाह ताला फरमाता है यमहुल्लाहु मा यशा व युथबित, अल्लाह मिटाता है जो चाहे और साबित करता है जो चाहे। सूरह राज में आता है अल्लाह जिस फ़र्ज़ को चाहता है मिटा देता है और जिस फ़र्ज़ को चाहता है साबित कर देता है। आपके इज्तिहाद करने के मुतालिक इमाम शाफी ने यह मुतआरिज दलाइल नकल किए हैं, इससे मालूम हुआ कि इनका रुझान तवक्कुफ़ की तरफ है। दोबारा ये एक मसला ये भी आ गया। अच्छा, नबी के इज्तिहाद के वुकू के मुतालिक फिर मज़ाहिब उलमा ये देख लेते हैं कि नबी से इज्तिहाद के वुकू के मुतालिक चार मज़ाहिब हैं। बाज़ उलमा ने वुकू का मुतलकन इनकार किया है, बाज़ उलमा ने उसूल और कवायद में आपके इज्तिहाद करने का इनकार किया है,
और ये कहा है कि आप फुरू और मसाइल में इज्तिहाद करते थे और बाज ने इसमें तवक्कुफ किया है। जिन्होंने इज्तिहाद के वकूअ का इनकार किया है उन्होंने कहा कि तमाम सुन्नत वही है लेकिन ये वही गैर मतलू है और कुरान मजीद वही मतलू है, यानी मतलू गैर मतलू यानी इसकी तिलावत नहीं की जाती और कुरान मजीद वही मतलू यानी इसकी तिलावत की जाती है, ये कहने का मकसद है। ये टर्मिनोलॉजीज भी साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अच्छा, और सुनन के मुतालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुनो मुझे कुरान दिया गया है और इसकी मिसल इसके साथ है। ये भी तो हदीस मुबारक है ना। इमाम मुस्लिम ने हज़रत याला बिन उमैया से रिवायत किया कि एक शख्स के जुब्बे पर खुशबू के लिए लेप के आसार थे। इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप मुझे उम्रे में क्या करने का हुक्म देते हैं। इस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई, आपके ऊपर कपड़ा डाल दिया गया। हज़रत याला की ये ख्वाहिश थी कि वह नबी पर नुज़ूल वही की कैफियत देखें। हज़रत उमर ने कपड़े की चादर एक तरफ हटाई तो हज़रत याला ने देखा कि इनको ऊँट के बड़बड़ाने की आवाज़ आ रही थी। जब आपसे कैफियत दूर हुई तो आपने फरमाया इस खुशबू के असर को धो डालो और जुब्बा उतार दो और जो कुछ हज में करते हो वही उम्रे में भी करो। ये सही मुस्लिम की रिवायत, सही बुखारी की रिवायत है, मुत्तफ़क़ुन अलैह, सुनन अबी दाऊद में भी आती है। यह हदीस सही है और इसमें यह कतई दलील है कि जिस तरह आप पर कुरान नाजिल होता था इसी तरह सुन्नत भी नाजिल होती थी। हालांकि यह कुरान के अहकाम, कुरान की कोई आयत नहीं है इसमें, ये जो वही नाजिल हुई इसमें कुरान की कोई आयत नाजिल नहीं हुई, एक हुक्म नाजिल हुआ। तो बहरहाल इस हदीस से फिर वो उलमा कहते हैं कि आप वही की सूरत में सुन्नत भी नाजिल होती थी। इस हदीस से क्या मालूम हुआ कि गैर मंसूस अहकाम में नबी इज्तिहाद नहीं करते थे बल्कि वही से अहकाम हासिल करके बयान करते थे। अच्छा, इसी तरह अल्लामा यहया बिन शरफ नवावी जो हैं मुतवफ़ी 676 हिजरी के, वो लिखते हैं कि अक्सर उलमा ने कहा कि नबी के लिए इज्तिहाद करना न सिर्फ जायज़ है बल्कि वाक़ है। अलबत्ता इसमें इख्तिलाफ़ है कि आया नबी के इज्तिहाद में ख़ता जायज़ है या नहीं। मुहक्किकीन का मज़हब यह है कि आपके इज्तिहाद में ख़ता जायज़ नहीं है और अक्सर उलमा जो हैं वो इस ज़मीन में ये लिखते हैं कि भाई देखो इज्तिहाद में ख़ता तो जायज़ नहीं है। मुहक्किकीन का मज़हब क्या है कि आपके इज्तिहाद में ख़ता जायज़ नहीं है और अक्सर उलमा जवाज के कायल है लेकिन आपको ख़ता पर बरकरार नहीं रखा जाता। तो शरह सही मुस्लिम इमाम नवावी ने इसकी ये तशरीह की है। अच्छा, अब आ जाए नबी के इज्तिहाद के वकूअ के सबूत में जो हदीसें आती हैं। जिन लोगों ने नबी के इज्तिहाद के वकूअ का इनकार किया उन्होंने हज़रत याला की इस हदीस से इस्तदलाल किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र के मुतालिक सवाल किया गया तो आपने उस वक्त तक जवाब नहीं दिया जब तक वही नाजिल नहीं हुई, लेकिन बकसरत ऐसी अहादीस मौजूद हैं कि नबी ने नुज़ूल वही के बग़ैर फिलफौर साइल के जवाब दिए और ये जवाब आपके इज्तिहाद पर कवी दलील हैं। और हज़रत याला की हदीस का जवाब यह कि इस हदीस से ये साबित होता है कि आप वही से अहकाम हासिल करते थे लेकिन इससे ये साबित नहीं होता कि आप हर हुक्म वही से हासिल करते थे और इज्तिहाद बिल्कुल नहीं करते थे, जबकि आपने बकसरत सवालात के जवाब में फिलफौर अहकाम शरईया बयान फरमाए। अब आ जाए इमाम बुखारी, इमाम आप इमाम बुखारी का नाम बता दूँ क्या है, मोहम्मद। क्या नाम है? मोहम्मद। लोग ये पूछते हैं कि भाई मोहम्मद नाम रख सकते हैं? बिल्कुल नाम रख सकते हैं, मोहम्मद मोहम्मद नाम भी रख सकते हैं, अहमद नाम भी रख सकते हैं, मोहम्मद अहमद ये नाम भी रख सकते हैं। अच्छा, मोहम्मद नाम रखने में कोई मुजायका नहीं है, हुजूर ने खुद कहा है कि मेरे नाम पर नाम रखो और मोहम्मद किसी का नाम हो उसे उस नाम से बुलाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे यहाँ मसला क्या है कि लोग इतने ज़्यादा अदब में हो जाते हैं कि भाई हम नाम ही मोहम्मद नहीं रखते, फिर बुलाना पड़ेगा, या तुम हम मोहम्मद नाम बुलाने में भी कोई मसला नहीं है, इस पर कोई अजाब भी नहीं। कुछ लोगों को ये मुकालता होगा कि अजाब ना हो जाए, जब हुजूर ने खुद फरमाया है कि मेरे नाम पर नाम रखो तो मतलब क्या है? जब नाम पे नाम रखा जाएगा तो वो नाम बुलाया भी तो जाएगा, तो बंदा खुद भी तो अक्ल करे कुछ। तो बहरहाल इमाम बुखारी का नाम क्या है? मोहम्मद, सिर्फ मोहम्मद है। मुझे याद है मेरा जब दूसरा बेटा पैदा हुआ था तो मैंने उसका नाम रखा मोहम्मद। क्या नाम रखा? मोहम्मद। मेरे पास कुछ लोग आए, कहने लगे आपने बेटे का क्या नाम रखा? मैंने कहा मोहम्मद। कहते आगे? मैंने कहा बस मोहम्मद। कहते ऐसे कैसे हो सकता है भाई, मोहम्मद के बाद भी तो कोई नाम लगाए ना। मैं कहा इमाम बुखारी का नाम भी सिर्फ मोहम्मद था। बुखारी शरीफ पढ़ते सुबह शाम गुजर जाती है, किताब वाले का नाम ही नहीं पता। क्या था? इमाम मोहम्मद। हैं, कौन है इमाम मोहम्मद? इमाम बुखारी का नाम है। इसी तरह
इमाम अबू हनीफा के दो जो शागिर्द हैं उनमें से एक तो इमाम अबू यूसुफ है और एक इमाम मोहम्मद। कुरान करीम की एक सूरह मुबारक का भी नाम है मोहम्मद, ठीक है। अब इस मसले पे मैंने इसलिए बड़ी तफसील से बात कर दी क्योंकि इसके सवाल आते रहते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, बुखारी शरीफ की रिवायत है, फिर मुस्लिम शरीफ में भी ये रिवायत आती है, मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को फ़तेह मक्का के दिन ये खबर दी गई कि खुज़ा ने बनू लैस के एक शख्स को अपने मकतूल के बदले में कत्ल कर दिया है। जिसको बनू लैस ने कत्ल किया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ऊँटनी पर सवार होकर खुतबा दिया और फरमाया कि बेशक अल्लाह ने मक्के में कत्ल को बंद कर दिया है और इन पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनों को मुसल्लत कर दिया है। सुनो, मक्का न मुझसे पहले किसी शख्स के लिए हलाल था और ना मेरे बाद किसी के लिए हलाल होगा। सुनो, वो मेरे लिए दिन के सिर्फ एक साथ के लिए हलाल हुआ है और सुनो, ये वही साथ है, ना इसके कांटों को उखाड़ा जाएगा, ना इसके दरख्तों को काटा जाएगा, ना इसकी गिरी हुई चीज़ उठाई जाएगी माँ सिवा ऐलान करने वाले के। और जिन लोगों का कोई शख्स कत्ल किया गया हो उसको दो इख्तियार हैं, या तो वो दियत ले ले या क़िसास ले ले। यमन के एक शख्स ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, मुझे ये लिख कर दें। आपने फरमाया, अबू फुलां के लिए ये लिख दो। कुरैश के एक शख्स ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, अज़खर का इस्तिस्ना फरमा दीजिए, ये किस्म की घास होती है जो इस्तेमाल होती है, तो हम इसको अपने घरों में और कब्रों में रखते हैं। तो नबी ने फरमाया, माँ सिवाय अज़खर के, ठीक है। सही बुखारी की रिवायत, सही मुस्लिम की रिवायत, सुनन अबी दाऊद की रिवायत, सुनन नसाई की रिवायत, इमाम नसाई इसको फिर सुनन कुबरा में भी लाते हैं। तो इस हदीस में ये तसरीह है कि नबी से अस्खर के इस्तिस्ना का सवाल किया गया और आपने वही की तरफ मुराजात के बगैर फिलफौर अपने इज्तिहाद से इसका इस्तिस्ना कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला इबन उमर बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से एक शख्स ने सवाल किया, महरम क्या पहने। आपने फरमाया, महरम कमीज पहने, न अमामा, न शलवार, न टोपी, न ज़ाफ़रान या सुर्ख रंग से रंगा हुआ कपड़ा। यानी कि जो अहराम बांधता है उसके लिए बात हो रही है, महरम ना महरम नहीं है, ठीक है। तो अहराम वाला शख्स क्या पहने। फरमाया, ना कमीज़ पहने, ना अमामा पहने, ना शलवार पहने, ना टोपी पहने, ना ज़ाफ़रान या सुर्ख रंग से रंगा हुआ कपड़ा। अगर इसको नालैन ना मिले तो वह मोज़े पहन ले और इनको ऊपर से काट ले हत्ता कि वो टखनों के नीचे हो जाएँ। सही बुखारी की रिवायत, सही मुस्लिम की रिवायत, सुनन नसाई की रिवायत, सुनन इब्न माजा की रिवायत। सो इस हदीस में ये तसरीह है कि नबी ने साइल के जवाब में वही की तरफ मुराजात किए बगैर फिलफौर अपने इज्तिहाद से लिबास के मुतालिक शरई हुक्म बयान फरमाया, शरई हुक्म बयान फरमाया, ठीक है। तो ये शरीयत का मसला भी आ गया। आज आ जाए, हज़रत उम्मे अतिया रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई, ऐ नबी, जब आपके पास ईमान वाली औरतें हाजिर हों और वो आपसे इस पर बैयत करें कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं बनाएंगी और ना चोरी करेंगी और ना बदकारी करेंगी और ना अपनी औलाद को कत्ल करेंगी और ना अपने हाथ पाँव के आगे कोई बोहतान घड़ कर लाएंगी और ना किसी नेकी के काम में आपकी ना फरमानी करेंगी, तो आप इनको बैयत कर लिया करें। कि सूरह अल मुमतहिना की आयात है और नेकी के कामों में से नौहा की मुमानियत भी थी। मैंने अर्ज़ किया, कौन, उम्मे आतिया रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आले फुलां का इस्तिस्ना कर दीजिए क्योंकि उन्होंने ज़माना जाहिलियत में नौहा करने में मेरी मदद की थी, तो मेरे लिए भी इनकी मदद करना ज़रूरी है। बस हुजूर ने फरमाया, मा सिवा आले फुलां के। सही मुस्लिम की रिवायत है, किताबुल जनाइज़ में, सुनन कुबरा में भी आती है। अब आ जाए, हज़रत बरा इब्न आज़िब रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मेरे मामू हज़रत अबू बुरदा बिन नियार ने नमाज ईद से पहले कुर्बानी कर ली। हुजूर ने फरमाया, ये बकरी का गोश्त यानी कुर्बानी नहीं है क्योंकि वो नमाज ईद के बाद है। कुर्बानी तो ईद के बाद होती है ना, पहले तो नहीं कर सकते। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास 6 माह का बकरा है। आपने फरमाया, तुम इसकी कुर्बानी कर लो, तुम्हारे अलावा और ये किसी के लिए जायज़ नहीं। ये इश्तिहाद से हुजूर ने फैसला फरमाया ना। वैसे आम हालात में तो 6 माह की बकरी कुर्बानी के लिए जायज़ नहीं है, हुजूर ने इसलिए सराहत वजाहत भी फरमा दी कि ये तुम्हारे अलावा किसी के लिए जायज़ नहीं। तो सही मुस्लिम की रिवायत है, सही बुखारी की रिवायत है, सुनन अबी दाऊद में आती है, सुनन तिर्मिज़ी में, सुनन नसाई में, सुनन कुबरा इमाम नसाई की जो है।
सुनन कुबरा इमाम बहकी की है, उसमें भी आती है, मुस्नद इमाम अहमद में भी आती है, कई कुतुब हदीस में रिवायत मौजूद है। तो इन दोनों हदीसों में नबी ने वही की तरफ मुराजात के बगैर इस्तिस्ना बयान फरमाया। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि हजरत उमर बिन अल-खत्ताब ने कहा, मैं खुशी से सरशार था तो मैंने रोजे के बावजूद बोसा ले लिया। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आज मैंने बहुत संगीन काम किया है, मैंने रोजे की हालत में बोसा ले लिया। आपने फरमाया, ये बताओ अगर तुम रोजे की हालत में पानी से कुल्ली कर लो तो इमाम दारमी लिखते हैं दारमी में मुस्नद सुनन दारमी में कि मैंने कहा तो इससे कुछ नुकसान नहीं होगा। तो आपने फरमाया इस तो इससे कैसे होगा, यानी बोसे से भी नहीं होगा। तो ये सुनन अबी दाऊद की रिवायत है, वैसे सुनन दारमी में भी आती है और मुस्नद इमाम अहमद में भी आती है। इस हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराहतन कयास से हुक्म शरई बयान फरमाया है और रोज़े में बोसा लेने को कुल्ली करने पर कयास भी फरमाया है और यह आपके इज्तिहाद पर वाज़ेह दलील है। आ जाए हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब ने नबी से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मालदार लोग तो अजर व सवाब ले गए, वो हमारी तरह नमाज पढ़ते हैं और हमारी तरह रोज़े रखते हैं और अपने जायद माल से सदका करते हैं। आपने फरमाया, क्या अल्लाह ने तुम्हारे लिए सदक़े का सबब मुहैया नहीं किया? हर बार सुबहान अल्लाह कहना सदका है, हर बार अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है, हर बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है और नेकी का हुक्म देना सदका है और बुराई से रोकना सदका है और तुम में से हर शख्स का जिमा करना सदका है, यानी हलाल काम कर रहा है ना। साहबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, अगर हम में से कोई शख्स महज शहवत से जिमा करे फिर भी इसका यह अमल सदका है। आपने फरमाया, ये बताओ अगर तुम में से कोई शख्स हराम महल में शहवत पूरी करता तो क्या इसको गुनाह होता? तो सब ने जवाब दिया, बिल्कुल होता ना। तो इसी तरह जब वो हलाल महल में शहवत पूरी करेगा तो अजर मिलेगा, क्योंकि सब गुनाह का उलट करेगा तो क्या है, अजर है। गुनाह करोगे तो गुनाह है, गुनाह का काम करोगे गुनाह है, गुनाह से बचोगे तो अजर है। ये रिवायत सही मुस्लिम की रिवायत है, सुनन अबी दाऊद में भी आती है, मुस्नद इमाम अहमद में भी आती है। तो इस हदीस में भी नबी के कयास और इज्तिहाद पर एक दलील यहाँ से भी मिल गई, ठीक है। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बयान करते हैं, आखिरी बात फिर उसके बाद आज के दर्स का इख्तिताम इसी पे करते हैं। मैंने आपको कई इसमें हदीस शरीफ से, कई अहादीस मुबारका सिहा सित्ता से, बुखारी मुस्लिम से, मुख्तलिफ और दीगर कुतुब हदीस से दे दी हैं। तो अब मैं समझता हूँ अब ये मामला बड़ा वाज़े हो गया होगा, जिनको ये सवाल पिछले दर्स में जिन्होंने सवाल उठाए थे उनके सवालात का जवाब इस दर्स में हो गया होगा। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि एक औरत ने हज की नज़र मानी फिर वो फौत हो गई, उसका भाई नबी के पास गया के मुतालिक सवाल किया। आपने फरमाया, ये बताओ अगर तुम्हारी बहन पर कर्ज होता तो क्या तुम उसको अदा करते? उसने कहा हाँ। आपने फरमाया, फिर अल्लाह का हक अदा करो और अदायगी के ज़्यादा हकदार है, वो अदायगी के ज़्यादा हकदार है। कौन? अल्लाह ताला। सही बुखारी की रिवायत, सुनन नसाई की रिवायत, पहले भी इसी दर्स में बयान किया। तो इस हदीस में नबी ने अल्लाह के हक को बंदे के हक पर कयास किया और ये नबी के इज्तिहाद की कवी दलील है। तो उम्मीद करता हूं कि इन तमाम दलाइल से ये बात आपके सामने वाजे हो गई होगी कि कहां नबी ने इज्तिहाद किया, कहां नबी ने कयास किया। और कयास भी दीन ही का हिस्सा है, इज्तिहाद भी दीन ही का हिस्सा है। इज्तिहाद दीन से बाहर कोई चीज नहीं है, कयास दीन से बाहर कोई चीज नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से भी साबित है और कुरानी आयात से भी इज्तिहाद साबित है। तो इसलिए अगर कोई इसमें गड़बड़ कर देना कि हुजूर का इल्म और इज्तिहाद और कयास में गड़बड़ हो जाए कोई, तो उसके गड़बड़ को दूर करने के लिए तमाम दलाइल सामने हैं और इसकी वजाहत भी मैंने आपके सामने पेश कर दी है। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपके इल्म में इजाफा भी हुआ होगा और कुरान करीम को समझने में आसानी भी हुई होगी। और वो लोग जो आपसे अजीब व गरीब से सवालात करते हैं, उनके सवालात के जवाबात भी आप तक पहुँच गए होंगे। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, अपनी राय का इज़हार करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।